फॉरवर्ड हेड पोस्चर बना हुआ था, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप थोड़ा सा लो हाइट का पिलो यूज़ करें। ऑस्ट्रेलियन का ये पिलो है, मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ। इसकी जो हाइट है वो आइडियली आपके नेक के अकॉर्डिंग है, ठीक है। तो ये आपकी जो नेक का जो फॉरवर्ड हेड पोस्चर है उसको भी बैक करेगा और प्लस इसमें बैम्बू फिलिंग, ठीक है। तो बैम्बू फाइबर से यूज़ किया गया है।